हाँ, तो स्वागत है आपका हमारे चैनल डिस्कवरी पे। आज हम लोग, जैसा कि हमने बताया था आपको, कि हम राइजन 9 पे गेम सिस्टम बनाने वाले हैं जिसकी टोटल कीमत 1,77,000 1,77,000 है। तो ये सीपीयू हमने दिखाया था, इस पे हम आपको बाई पार्ट पूरा सीपीयू बिल्ड करके दिखाएंगे। और अब आप इसकी बाई पार्ट कन्फिगरेशन आसिम जी आपको बताएंगे कि इसमें क्या क्या लगा है। तो देखिए, बताइए इसमें क्या क्या लग रहा है, इसमें कैसे कैसे लग रहा है। क्योंकि जो मेन सामान इसमें है, हम प्रोसेसर इसमें यूज़ कर रहे हैं कोर i9 का 10900 के, जो कि 10 कोर 20 थ्रेड अनलॉक प्रोसेसर है, जो कि ओवरक्लॉक करा जा सकता है। ये अब तक का गेमिंग का सबसे बेस्ट प्रोसेसर था। और ग्राफिक कार्ड हम इसमें यूज़ कर रहे हैं RTX 3080, जो कि भी नया लॉन्च हुआ है, 10 GB का है। काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है और अभी थोड़ा सा शॉर्टेज में भी है। प्रोसेसर को ठंडा करने के लिए हम लोग इसमें डीप कूल का कैसल 360 mm का लिक्विड कूलर यूज़ कर रहे हैं। इसकी कीमत अराउंड 9600 रुपीज़ है। बोर्ड हम इसमें यूज़ कर रहे हैं आसूस का Z490 प्लस टफ गेमिंग। इसके VRMs काफ़ी अच्छे हैं अपने प्राइस के हिसाब से। इसकी कीमत 19,000 रुपीज़ है। पावर सप्लाई हम लोग इसमें यूज़ कर रहे हैं कूलर मास्टर की 850 वोल्ट मॉड्यूलर 5 ईयर वारंटी के साथ आती है। RTX 3080 जब भी यूज़ करते हैं तो जहाँ तक रिकमेंडेड है मिनिमम 850 वाट की पावर सप्लाई लगाना है, इसलिए हम ये यूज़ कर रहे हैं। इसकी कीमत अराउंड 9600 रुपीज़ है। रैम हम इसमें यूज़ कर रहे हैं कॉर्सेर की वेंजेंस 16 GB की 2 स्टिक, जो कि 3600 मेगाहर्ट्ज़ की है। इसकी एक की कीमत अराउंड 6000 रुपये है, तो 12000 की लगभग दो ये आएंगी। प्राइमरी ड्राइव के लिए हमने WD की NVMe 500 GB की NVMe यूज़ कर रहे हैं, जिसकी कि लगभग 2400 Mbps स्पीड आती है। इसको हम लोग बूट ड्राइव के लिए यूज़ करेंगे। इसकी कीमत अराउंड 5500 रुपीज़ है। और कैबिनेट हम लोग इस बिल्ड में यूज़ कर रहे हैं कूलर मास्टर का TD500 मैश। इसकी कीमत अराउंड 8500 to 9000 है। इसमें हमारा जो लिक्विड कूलर का ऊपर लगने का ऑप्शन आएगा। बाकी काफ़ी वेंटिलेटेड कैबिनेट है। फ्रंट में भी 3 फैंस दे रखे हैं, मैश दे रखा है, तो उसके अंदर कूलिंग की कोई दिक्कत नहीं आएगी इस बिल्ड के हिसाब से। तो हम ये वाला कैबिनेट यूज़ करेंगे।